ठंड का मौसम हो और हम बिहारी लोग पिट्ठा बना करके ना खाएं, ऐसा कैसे हो सकता है। तो आ गई हूँ मैं बिहार का एक और फेमस डिश लेकर के, जो कि है दाल का पिट्ठा। बिहार में इसे बहुत ही ज्यादा पसंद किया जाता है और बहुत ही ज्यादा बनाया जाता है। तो चलिए बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। तो पिट्ठा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चने की दाल को भिगोना होगा। तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम दाल ले लिया है। इसे अच्छे से देख करके साफ करके हम लोग इसे भिगोएंगे और इसे कम से कम 4 से 5 घंटे, या फिर आप अगर दिन में बनाने वाले हो तो ओवरनाइट भी भिगो सकते हो। मैंने डिनर में बनाया था तो मैंने दोपहर में इसे भिगोया था करीब 12-1 बजे के करीब, और शाम में मैंने इसे बनाया था। तो इसे अच्छे से देख लें, क्योंकि अनाज है तो कीड़ा वगैरह भी रहता है। तो अच्छे से देख करके अच्छे से 4 से 5 पानी इसे अच्छे से एकदम साफ कर ले और उसके बाद इसे भिगो करके ढक के रख दें। हमारे यहाँ पिट्ठा बहुत ही तरीके से बनाया जाता है, दाल का, आलू गोभी मटर का, बादाम का, खोआ का। तो मैंने आज यहाँ पे दाल का बनाया है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने दाल को अच्छे से भिगो करके रख दिया था, और यहाँ पे 5 घंटे बाद मैं जब बनाने के लिए आई हूँ तो दाल काफी अच्छे से फूल चुका है। ये देखिए दाल बहुत ही अच्छे से फूल गई। तो अब इसे इसका पानी जो है पूरा अच्छे से छान लेंगे। दाल में बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। तो हम लोग इसे अच्छे से छान लेंगे, सारे पानी को अलग कर देंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने दाल को बिल्कुल अच्छे से छान लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब दाल को बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और हाँ, दाल को ज्यादा महीन नहीं पीसना, पेस्ट नहीं बनाना। तो आप मिक्सर को जब चलाए तो एक बार चलाए बंद करे, चलाए बंद करे, इस तरह से आपको पल्स मोड में चलाना। दाल को बिल्कुल बारीक नहीं करना, उसका पेस्ट नहीं बनाना है, दाल को दरदरा ही रखना है। खाते समय दाल के जब दाने खड़े खड़े मुंह में आते हैं ना तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ज्यादा पेस्ट नहीं बनाना है, बिल्कुल दरदरा पीसना है। तो यहाँ पे मैंने सारे दाल एक बार में ही पीस लिया था, जो कि बहुत ज्यादा बड़ा गलती कर दिया था मैंने। तो अगर आप लोग दाल ज्यादा है तो आप एक बार में नहीं 2 बार में पीस। मैंने तो एक बार में पीस लिया था, इसलिए हल्का सा मेरा दाल गीला हो गया था। तो प्लीज आप लोग इसे 2 बार में पीसे या 3 बार में पीसे, थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी में पीसिएगा तो ज्यादा गीला नहीं होगा। और यहाँ पे मैंने थोड़े से धनिया पत्ता के डंठल को डाल दिया। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसे पीस लिया। हल्का सा मेरा दाल गीला हो गया क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा क्वांटिटी में पीस दिया था। मुझे एक बार में नहीं 2 बार में पीसना चाहिए था, फिर भी मैंने कोशिश किया और मैंने ज्यादा नहीं पीसा है। ये है बिल्कुल दानेदार, बट हल्का सा थोड़ा सा गीला हो गया था। इसे पेस्ट मैंने बिल्कुल नहीं बनाया, पानी मैंने 1 बूंद भी नहीं डाला। तो आप दाल पीसते समय 1 बूंद भी पानी का इस्तेमाल ना करें, वो बिल्कुल ऐसे ही पिस जाता है। मिक्सी को चलाएं बंद करें, चलाएं बंद करें, और चम्मच से चलाते हुए उसे पीस लें, पानी का जरूरत नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मैंने दाल को अच्छे से पीस लिया है। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। आप चाहो तो धनिया पत्ता के डंठल डाल भी सकते हो, और आप नहीं चाहो तो बस प्लेन दाल भी पीस सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। और यहाँ पे मैंने देखिए सारे दाल को अच्छे से प्लेट में निकाल लिया है। तो आप कोई बड़ा बर्तन लें ताकि आपको बाद में दाल मिक्स करने में भी आसानी हो। दाल वापस मतलब दाल नीचे जमीन में ना गिरे या फिर कहीं पे गिरे नहीं, थोड़ा बड़ा प्लेट रहने से अच्छे से मिक्स होगा। और यहाँ पे एक धनिया पत्ता का डंठल रह गया था, तो मैं उसे अलग कर देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल खड़ा ही रह गया है, वो पिस ही नहीं पाया है। तो मैंने उसे हटा दिया है। आप लोग इसे किस नाम से बोलते हो मुझे भी बताना कमेंट में, क्योंकि मुझे तो बस एक ही नाम पता है, पिट्ठा। मैं बचपन से वही सुनते आई हूँ और वही बोलते आई हूँ। तो यहाँ पे चलिए थोड़ी सी चॉपिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 5 से 6 हरी मिर्ची लिए और अदरक का एक बड़ा टुकड़ा लिया है, एक बड़ा टुकड़ा और एक छोटा टुकड़ा। अदरक की क्वांटिटी आप थोड़ा ज़्यादा ही लीजिएगा। मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, बट अदरक की क्वांटिटी आप थोड़ा ज़्यादा ही लीजिएगा, क्योंकि इसमें अदरक का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप अदरक थोड़ा अच्छा से लेंगे तो अच्छा से टेस्ट आएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं पड़ते हैं। ये बिल्कुल प्रॉपर एकदम प्लेन, बस हल्का सा गुलकी मतलब काली मिर्च का पाउडर पड़ता है और कुछ भी नहीं पड़ता है। तो इसमें अदरक वगैरह का ही टेस्ट अच्छा आता है। तो आप अदरक थोड़ा ज़्यादा ही लीजिएगा तो अच्छा होगा। और मैंने यहाँ पे मिर्च कट कर लिया है, थोड़े से मैंने बड़े बड़े चॉप किए हैं। अगर आप चाहो तो महीन महीन भी काट सकते हो। मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा इसलिए काटा है ताकि आदर्श नहीं खाता है मिर्च, तो वो अलग अलग मतलब निकाल सके, उसे दिखे कि हाँ यहाँ पे मिर्च है, तो वो निकाल सके। और मैंने कद्दूकस किया है अदरक, अगर आप चाहो तो महीन महीन काट के भी ले सकते हो, बारीक काट के भी ले सकते हो। बट ऐसे कद्दूकस करने से टेस्ट भी अच्छा आता है, मुंह में भी नहीं आता और जल्दी हो भी जाता है। तो इसीलिए मैंने कद्दूकस करके लिया है। आप चाहो तो बारीक काट सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हाँ, पेस्ट करके मत डालिएगा, क्योंकि पेस्ट करने से दाल गीला भी हो जाएगा और वो पानी जैसा हो जाएगा, तो दाल गीला भी हो जाएगा और उतना अच्छा से टेस्ट नहीं आता है। थोड़ा मुंह में आता है ना अदरक वगैरह, तो वो सबका टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है पिट्ठा में।
और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इसे किस नाम से बुलाते हो। मुझे सच में पिट्ठा के अलावा और कोई नाम नहीं पता है, इसलिए आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे ये भी बताइएगा कमेंट करके। तो यहाँ पे अदरक को मैंने सारे अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब हम लोग इसे दाल में मिक्स करेंगे, उससे पहले सूजी की तैयारी कर लेते हैं। वैसे तो प्रॉपर तरीके से चावल का आटा का बनाया जाता है, बट मैंने आज सूजी का बनाया है। तो यहाँ पे मैंने 400 ग्राम सूजी लिया है। मैंने इसे कटोरी से मेज़र किया था, तो ये 2 कटोरी है। आप कोई भी कटोरी से मेज़र करके सूजी ले सकते हो। ये मैंने नॉर्मल घर की कटोरी जिसमें हम लोग खाते हैं ना, उसी से मैंने मेज़र किया है। तो जितना सूजी है उससे आपको डबल पानी देना है। तो यहाँ पे 2 कप सूजी है तो 4 कप पानी लगेगा। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई को गर्म कर लेंगे, आई मीन गर्म नहीं करेंगे, डायरेक्ट कढ़ाई को जलाना है, गैस जलाना है और इसमें 4 कप पानी डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने उसी कटोरी से, सेम कटोरी से मैंने मेज़र करके 4 कटोरी पानी ले लिया है। आप चाहो तो चावल के आटे से भी बना सकते हो, बिल्कुल सेम प्रोसेस है जो मैं कर रही हूँ। बस आपको सूजी की जगह पे चावल का आटा लेना है। इसी तरह से सेम प्रोसेस है, मतलब डबल पानी देना है, तेल घी जो भी देना है बिल्कुल जैसे सूजी से बना रही हूँ मैं, बिल्कुल वैसे ही बनाना है। बस आपको सूजी की जगह पे चावल का आटा लेना है। यहाँ पे मैंने पानी में 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच घी डाला है। आप घी की जगह पे तेल भी डाल सकते हो या फिर रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल लेना। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया और पानी को उबलने का वेट करेंगे हम लोग। तो पानी उबल जाएगा तो उसके बाद हम लोग इसमें सूजी मिक्स करेंगे और इसे चलाते हुए पका लेंगे। जब तक पानी उबलता है तब तक हम इधर दाल में थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे दाल में मिर्च कटा हुआ और अदरक घसा हुआ डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारा ही मिर्च और अदरक जो मैंने काट करके घस के रखा था अदरक को, वो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और यहाँ पे अब मैंने दाल में नमक भी डाल दिया है। तो आप नमक अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हो। मैंने अपने अंदाज से 2 बार इसमें थोड़ा-थोड़ा सा नमक डाला था। और यहाँ पे देखिए हमारा पानी में बिल्कुल अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब इसमें सूजी डाल देते हैं। आप एक हाथ से सूजी डालेंगे और एक हाथ से बिल्कुल चलाते रहिएगा। बिल्कुल भी इसे छोड़ना नहीं है, वरना ये गुलटी-गुलटी हो जाएगा। बिल्कुल अच्छे से इसे चलाते हुए तुरंत ही पानी ये अब्ज़ॉर्ब कर लेता है, बिल्कुल भी गीला नहीं रहेगा और ड्राई ही हो जाता है। फिर से हमें आटा बनाते समय इसका और थोड़ा बहुत पानी मिक्स करना ही पड़ता है बहुत बार। तो बिल्कुल अच्छे से इसे एकदम मतलब चाड़ लेना है। मैं तो इसे चाड़ना ही बोलती हूँ, पता नहीं इसे और क्या बोलते हैं। बिल्कुल अच्छे से इसे चाड़ लीजिए। बिल्कुल जैसा हलवा बनाते हो तो ये ड्राई हो जाता है ना, जब वैसा ड्राई हो जाएगा तो आपको गैस को बंद कर देना है। तो यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये ड्राई हो गया है, पूरे पानी को एब्ज़ॉर्ब कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ कर दिया है। तो सूजी को किसी अब बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने, जिसमें जनरली आटा हम लोग सानते हैं, बड़ा सा मैंने एक टेनी ले लिया है। इसमें सारा सूजी को मैं निकाल दूंगी। सूजी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो प्लीज़ आप उसे हाथ से ना छुएं, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा अभी गर्म है। तो उसे हम बर्तन में निकाल देंगे और ठंडा होने के लिए आराम से 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। उससे पहले हमें सूजी में हाथ नहीं लगाना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारा ही सूजी बर्तन में निकाल लिया है और उसे अच्छे से फैला करके ठंडा होने के लिए हम लोग रख देंगे। बिल्कुल भी हाथ ना लगाएं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा गर्म है। आप देखिए उसमें से धुआं भी निकल रहा है। तो मैंने छोलनी की हेल्प से उसे थोड़ा फैला लिया है। छोलनी या करछी, आप लोग जो भी इसे बोलते हो, जिससे मैंने सूजी चलाया था उसी से मैंने थोड़ा यहाँ पे फैला दिया है और उसे अच्छे से ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए रख देंगे। तो ये देखिए मैंने पूरे अच्छे से फैला दिया। अब इसे यहाँ पे हम लोग थोड़ी देर के लिए रख देते हैं और जब तक के लिए सूजी ठंडा होता है तब तक के लिए दाल में सारे मसाले वगैरह, बचे हुए मसाले मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा धनिया धनिया पत्ता ले लिया है। तो जल्दी से धनिया पत्ता चॉप कर लेते हैं। धनिया पत्ता का क्वांटिटी मैंने थोड़ा ज़्यादा ही लिया है, क्योंकि दाल का पिट्ठा में ना कोई भी मसाला वगैरह नहीं पड़ता है। तो धनिया पत्ता, अदरक, मिर्च और बस एक गोलकी का पाउडर पड़ता है। तो आप ये सब चीज़ थोड़े अच्छे क्वांटिटी में अच्छे से डालोगे ना, तो बहुत ही अच्छा से टेस्ट आएगा। बहुत जगह इसमें प्याज लहसुन भी डाल देता है, बट हमारे यहाँ प्याज लहसुन नहीं पड़ता है। हमारे यहाँ पहले के टाइम में बहुत लोग प्याज लहसुन नहीं भी खाते थे। तो हमारे यहाँ जनरली कोई भी डिश में हम लोग, हमारे यहाँ मतलब बिहार में हर चीज़ में प्याज लहसुन नहीं पड़ता, और पिट्ठा में हमारे यहाँ बिल्कुल भी प्याज लहसुन नहीं पड़ता है। चाहे वो आलू का पिट्ठा हो या फिर दाल का पिट्ठा हो, हमारे यहाँ सिर्फ अदरक, मिर्च, धनिया पत्ता यही सब पड़ता है, प्याज लहसुन नहीं पड़ता है। तो अगर आपको प्याज लहसुन का टेस्ट पसंद है या फिर अगर आप डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो, बट मैंने बिना प्याज लहसुन के ही बनाया। मैं हमेशा बिना प्याज लहसुन के ही बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गोलकी पाउडर ले लिया है। गोलकी पाउडर करीब मैंने 1 से 1.5 चम्मच के करीब लिया था।
आप वो भी अपने टेस्ट अकॉर्डिंग ले सकते हो। आप नहीं अगर समझ आए तो थोड़ा दाल मिक्स कर लो और हल्का सा उसे चख लो, क्योंकि वो कच्चा है तो आप उसे खा तो नहीं सकते, पर टेस्ट करके आप फेंक सकते हो, एकदम छोटा सा दाना टेस्ट कर सकते हो। मैं हमेशा कर लेती हूँ, क्योंकि गोलकी वगैरह कम या ज़्यादा हो जाता तो फिर उतना अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो यहाँ पे मैंने गोलकी पाउडर अपने हिसाब से भी मिक्स कर लिया है, और वो बिल्कुल मेज़र में बिल्कुल सही ही था, तो मैंने 1.5 चम्मच डाला था। और यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मैंने दाल को मिक्स कर लिया। बिल्कुल अच्छे से दाल को मिक्स कर लो। जो भी मतलब मसाले वगैरह हैं हम लोगों ने सभी मिक्स कर लिया, और हमारा यहाँ पे दाल बिल्कुल रेडी है। मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा दाल बिल्कुल ही अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब सूजी को देख लेते हैं। सूजी को रखे हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, 5 से 7 मिनट ही हुआ है। अभी मतलब नॉर्मल टेम्परेचर पे है, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है और गर्म तो अभी भी है ही। तो आप देख लीजिए अपने हिसाब से। मुझे तो मतलब मैं कर पा रही थी तो मैंने कर लिया। आपको अगर नॉर्मल लगे, आपको लगे कि आप सान सकते हो, तो आटे को आप अच्छे से सान लो, बिल्कुल मसलते हुए। और यहाँ पे जो भी गुलटियाँ हैं उसे तोड़ करके मैंने हल्का हल्का पानी भी दिया था, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर से ड्राई हो गया था, तो मैंने हल्का-हल्का पानी, टोटल आटा सानने में मुझे हाफ कप और पानी लगा था। ये नॉर्मल पानी है, तो आप ठंडा पानी ऊपर से हल्का-हल्का दोगे तो आटा वैसे भी थोड़ा ठंडा हो जाता है। तो बिल्कुल मसल-मसल के, जैसे आप रोटी के लिए आटा सानते हो ना, वैसे ही मसल-मसल के सान लो। यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा बार-बार गरम भी लग रहा था, तो मैं रुक भी रही थी। तो आप अपने हिसाब से अपना हाथ बिना जलाए हुए आराम से आटा को सान लो। बिल्कुल अच्छे से मसल के एकदम तैयार हो जाता है। बिल्कुल भी आपको हैंडल करने करने में मतलब प्रॉब्लम नहीं होगा। बिल्कुल आटा जैसा हो जाता है ये, एकदम बंद करके बिल्कुल मतलब सॉफ्ट हो जाएगा। और इसका पिट्ठा भी ना बहुत अच्छा से एकदम सॉफ्ट बनता है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होता, बिल्कुल भी फटता खुलता वलता नहीं है। बहुत ही अच्छा बनता है। मैं हमेशा सूजी का ही बनाती हूँ, कभी-कभी चावल का बनाती हूँ, बट जनरली मैं सूजी का ही बनाती हूँ, मुझे ज़्यादा आसान लगता है। और यहाँ पे ना मतलब जहाँ पे मैं रहती हूँ यहाँ पे मुझे नहीं मिलता बढ़िया चावल का आटा, तो उससे कभी-कभी हार्ड भी हो जाता है। तो मैं ज़्यादा प्रेफ़र करती हूँ कि मैं सूजी का ही बनाऊँ। बट कभी-कभी मुझे अगर मतलब मन होता है चावल का बनाने का, तो मैं घर में चावल धो करके उसे पीस के बना लेती हूँ, या फिर जो चावल का आटा अगर मिल गया मुझे कोई अच्छा, तो मैं उसका बना लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने 1 चम्मच लास्ट में घी लिया था, हाथ में जो भी आटा वगैरह सूजी वगैरह लगा हुआ था, वो सब अच्छे से साफ हो जाता है घी लेने से, और अच्छे से डो मतलब चिकना भी हो जाता है आटा पूरा। तो मैंने लास्ट में 1 चम्मच घी लिया था और उसे मसल-मसल के अच्छे से चिकना करके मैंने यहाँ पे सान करके देखिए तैयार कर लिया था। तो मुझे टोटल हाफ कप पानी लगा था दोबारा से आटा को सानने के लिए, और मैंने वो नॉर्मल पानी का इस्तेमाल किया था। तो आप मसल-मसल के बिल्कुल इसे रोटी की तरह अच्छा से सान लें। ज़्यादा गीला नहीं करें और ज़्यादा ड्राई भी नहीं रखना है। नॉर्मल एकदम रखना है, ताकि आप अच्छे से उसकी मतलब लोइयाँ वगैरह तोड़े तो एकदम मतलब अच्छे से टूटे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल आटा सान के रेडी कर लिया है। बार-बार मैं आटा बोल दे रही हूँ, बट ये सूजी है। सूजी सान के रेडी कर लिया। तो यहाँ पे कढ़ाई, वापस उसी कढ़ाई को मैंने धो करके ले लिया जिसमें हम लोगों ने सूजी को चाढ़ा था। तो यहाँ पे भर कढ़ाई पानी ले लेना है। मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया है, आप चाहो तो कोई और भी बड़ा बर्तन ले सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको कढ़ाई में ही बनाना है। पर मेरा कढ़ाई यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो मैंने उसी में बना लिया। आप चाहो तो जिसमें चावल वगैरह बनाते हैं हम लोग, बड़ा सा जो डेगची होता है, आप उसमें भी बना सकते हो। तो यहाँ पे पानी को ढक करके हम लोग उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। पानी बिल्कुल उबलता हुआ पानी में बनता है, तो बिल्कुल उसे अच्छे से उबाल आने दीजिए। और जब तक वह पानी में उबाल आता है हम लोग फटाफट से एक चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ कलियां लहसुन की, 2 हरी मिर्च, 1 टमाटर, और ये जार जिसमें मैंने अभी गोलकी पाउडर पीसा था वही जार है, तो ये गंदा नहीं है, इसमें गोलकी पाउडर लगा हुआ है। मैंने उसे धोया नहीं है, उसी में मैंने चटनी बनाने के लिए ले लिया है। तो मैंने 1 टमाटर और खूब सारा धनिया लेना है हमें। और यहाँ पे हाँ, मैंने आधा नींबू भी डाला था। नींबू टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो, आपको जितना खट्टा पसंद है उतना। और हाँ, मैंने पानी में भी 2 पतले से स्लाइसेस नींबू के डाले थे, क्योंकि कढ़ाई ना बहुत ज़्यादा काला हो जाता है और मुझे वो सूट करने का ध्यान नहीं था, तो मैं ऐसे ही बता दे रही हूँ। तो अगर आप कोई भी एल्युमिनियम का या फिर किसी तरह का कढ़ाई में बनाते हो, तो उसमें आप 2 स्लाइस नींबू का डाल दो, ताकि वो काला ना हो, वरना फिर उसे साफ करने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा धनिया पत्ता ले लिया चटनी बनाने के लिए। अब इसमें हम टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, और हल्का सा मैंने यहाँ पे गोलकी पाउडर जो पीसा था दाल में डालने के लिए, वही बचा हुआ था, तो मैंने हल्का सा पाउडर ही ले लिया। अगर आपके पास पाउडर ना हो तो आप खड़ी खड़ी गोलकी भी ले सकते हैं। गोलकी मैंने काली मिर्च और थोड़ा सा मैंने जीरा ले लिया। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है, और इसकी कंसिस्टेंसी अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, तो मुझे इतना गाढ़ा नहीं रखना है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी मिला लूंगी। थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है।
यहाँ पे जो मैंने एक्स्ट्रा पानी लिया था वो जार को ही धो करके लिया था, तो आप लोग जार को धो करके ही पानी लें, बिल्कुल भी वेस्ट ना करें। जार में काफ़ी ज़्यादा चटनी लगा हुआ रह जाता है। तो यहाँ पे हमारा चटनी बिल्कुल रेडी है, तो उसे साइड में रख लेते हैं और इधर अब देख लेते हैं आटे को। बिल्कुल देखिए अभी तक एकदम नॉर्मल है, आटा बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल आसानी से टूट रहा है, ये देखिए। तो यहाँ पे हम लोग अब पिट्ठा का तैयारी कर लेते हैं, मतलब पिट्ठा बना लेते हैं। जब तक पानी उबलेगा तब तक हम लोग यहाँ पे 2-4 ठो पिट्ठा भर के रख लेते हैं। तो ये देखिए पहले आप बिल्कुल अच्छे से, आप चाहो तो एक साथ पूरे मतलब पूरे आटे का भी गोल गोल करके रख सकते हो, लोइयां बना के रख सकते हो, पर मैं एक साथ पूरे का नहीं बनाऊंगी। मैंने यहाँ पे 3-4 बना लिए। अगर आप सारी लोइयां एक साथ बनाते हो तो उसे कपड़े से ढक करके, गीले कपड़े से ढक के रखोगे तो अच्छा रहेगा, वरना वो ड्राई हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने 3-4 ही लिया लोइयां बनाई हैं, ज़्यादा नहीं बनाई है। मैं एक एक करके बनाती जाऊंगी और कढ़ाई में डालती जाऊंगी। तो यहाँ पे मैं आपको भरने के लिए बता देती हूँ। तो आप अच्छे से एकदम बिल्कुल अच्छे से उसे चिकना कर लें, और जैसे हम लोग लिट्टी बनाते हैं ना तो उसे मतलब गोल गोल करते हैं ना कटोरी जैसा, बिल्कुल उसी तरह से गोल कर लेना है। बिल्कुल भी इसमें मतलब मुश्किल नहीं होगा, आपको एकदम आराम से गोल हो जाएगा। ये देखिए मैं आपको गोल करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल ही अच्छे से एकदम गोल करना। या फिर आप कोई स्टफिंग भरते हो रोटी मतलब पराठा बनाने के लिए, आलू का या फिर गोभी का पराठा बनाने के लिए, तो आप बिल्कुल अच्छे से जब हाथ से गोल करते हो ना स्टफिंग भरने के लिए, बिल्कुल उसी तरह से गोल कर लेना है। और अगर आपको लगे कि आपके हाथ में चिपक रहा है सूजी, तो आप हाथ में हल्का सा तेल वगैरह भी लगा सकते हो। अभी मेरा चिपक नहीं रहा था तो मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, बट हाँ बनाते बनाते चिपकने लगता है, तो आप तेल वगैरह हाथ में हल्का फुल्का लगा सकते हो। और ये देखिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा मोटा मोटा ही रखना है। तो यहाँ पे गोल करके बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम लोग इसमें दाल भरेंगे। दाल आप अपने हिसाब से भरिएगा, आपको पता चल जाएगा, मतलब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा भरा है। आप मतलब जब इसे बंद करोगे ना तो अपने आप पता चल जाएगा, दबाने के बाद जब जो इतना भी दाल एक्स्ट्रा बच जाए तो उसको आपको निकाल करके अलग कर देना है। तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से भर लेना है उंगली से दबाते हुए, और कुछ भी इसमें करना नहीं, इसे गोल नहीं करना है, इसे बंद नहीं करना है। बस दोनों साइड से आप दबाओगे ना तो बिल्कुल एकदम गोल सा ऐसे इस तरह से बन जाएगा। कुछ भी इसमें नहीं करना है बिल्कुल भी, मतलब इसका मुंह बंद नहीं करना है, इसे खुला खुला ही रखना है। तो इस तरह से आप हल्का सा अपने हाथ से, दोनों हाथ से ऐसे पकड़ के दबाओगे तो ये बिल्कुल अपने आप गोल जैसा हो जाएगा। और दाल को ऊपर से उंगली से दबाते हुए आप इसमें एकदम प्रॉपर अच्छे से भर लो। और अगर एक्स्ट्रा दाल बचे, मेरा तो नहीं बचा, अगर एक्स्ट्रा दाल बचे ऊपर से, मतलब एक लेवल में आ जाना चाहिए आटा और दाल दोनों, अगर एक्स्ट्रा बचे तो आप उसे ऊपर से हटा सकते हो। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से बन के रेडी है। मैं आपको एक और दिखा देती हूँ। तो आटा को बिल्कुल सबसे पहले चिकना कर लेना है। उसके बाद जैसे हम लोग लिट्टी विट्टी भरने के लिए गोल गोल करते हैं ना, उसी तरह से बिल्कुल गोल गोल करके लोइयां बना लेना है उसका, मतलब कटोरी जैसा। और जैसे ही कटोरी जैसा बन जाए, फिर से मैं बोल रही हूँ ज़्यादा पतला नहीं करना है, कहीं पे अगर फटे तो आप उसको एक दूसरे से ज्वाइंट कर दो, बिल्कुल नहीं खुलेगा। और बिल्कुल ज़्यादा मतलब पतला नहीं करना है, ठीक मतलब मोटा मोटा ही थोड़ा रखना है। और यहाँ पे देखिए आप अपने हिसाब से दाल भरिए, दाल एक्स्ट्रा लगे तो आप ऊपर से निकाल सकते हो। दाल भरने के बाद दोनों तरफ से पकड़ के, एक ही हाथ से बस दोनों तरफ से ऐसे पकड़ने से ना वो हल्का राउंड शेप में सी जैसा हो जाएगा। बस आपको हाँ इसी तरह से पकड़ के और बंद कर देना, और ऊपर से जितना भी दाल है उसको नीचे की तरफ प्रेस करना है, प्रेस अच्छे से करना है। बिल्कुल भी इसमें अंदर हवा नहीं रहना चाहिए, अगर हवा रहेगा या फिर आप अच्छे से प्रेस नहीं करोगे या फिर दाल कम भरोगे तो दाल फट करके पानी में घुल जाएगा, बिल्कुल भी पिट्ठा अच्छा नहीं बनेगा, सारा दाल पानी में घुल जाएगा। तो आप इस बात का बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखें। आपको स्टफिंग कम नहीं भरनी है। आपको अगर लगता है कि बहुत ज़्यादा स्टफिंग भरा रहा है तो आप थोड़ी और मोटी बनाओ या फिर थोड़ा छोटा बनाओ, लेकिन स्टफिंग पूरा भरा हुआ होना चाहिए, नीचे से लेकर ऊपर तक खाली खाली नहीं भरना है, पूरा प्रॉपर भरना है, एक्स्ट्रा भी नहीं भरना है, कम भी नहीं भरना है। बिल्कुल अच्छे से गोल करके उसमें आप दाल भरिए, और भरने के बाद उसे अच्छे से दबा दबा करके, मतलब दोनों साइड से भी आपको दबाना और ऊपर से भी दबाना है, उसमें बिल्कुल भी एयर नहीं होना चाहिए। अगर आप थोड़ा बहुत भी कम दबाओगे तो उससे दाल बाहर निकल जाएगा पानी में, बिल्कुल भी एयर नहीं होना चाहिए, तो पानी हमारा बिल्कुल नहीं घुसेगा और एकदम अच्छे से बन करके रेडी होगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक और दिखा रही हूँ, ये देखिए उंगली से दबाते हुए आप दोनों हाथ से इस तरह से, जैसे कोई चीज हम लोग पकड़ते हैं ना हैंडल वैंडल, तो ऐसे दोनों हाथ से पकड़ते हैं ना एक हाथ से, उसी तरह से जैसे ही आप इस कटोरी को पकड़ोगे तो वो गोल हो जाएगा, और ऊपर से दाल दाबते जाओगे तो बिल्कुल शेप में आ जाएगा। बिल्कुल भी उसे बंद वगैरह नहीं करना, जैसे हम लोग
मतलब नॉर्मल जो लिट्टी वगैरह बनाते तो उसको बंद कर देते ना चारों तरफ से, इसको बंद नहीं करना। अगर आपको ना समझ में आया तो आप गोल गोल भी बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, गोल वाला भी बहुत अच्छे से बनता है। मैं गोल गोल भी बनाती हूँ बट ऐसे वाला दिखने में ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो ये देखिए बिल्कुल रेडी है। और जब बन जाए तो आप ऊपर से इसे हल्का हल्का दबा दें दोनों साइड से, हाथ पे ऐसे उल्टा रख के, ताकि बिल्कुल भी मतलब हवा नहीं रहे। और अच्छे से यहाँ पे देखिए हम लोग का पानी भी खौल गया है। अच्छे से बिल्कुल दबा देना, उसमें हवा रहेगा तो वो खुल जाएगा। क्योंकि मेरा एक आज खुल चुका था, मैंने जैसे ही पहला वाला डाला, पानी बिल्कुल देखिए उबल रहा है, तो आपको बिल्कुल उबलता हुआ पानी में ही डालना है। मैंने जैसा ही पहला डाला, और ये देखिए मैंने पहला डाल चुका, मेरे साथ मोए मोए हो गया। एक सेकंड के लिए तो मुझे लगा कि मैं वीडियो ही ना डालूं। मैं सच बोल रही हूँ, बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि मैंने पहला वाला ही डाला और वो खुल गया। शायद मैंने अच्छे से नहीं दबाया था, और मुझे लगने लगा हे भगवान ये क्या हो गया। मैंने डाला और ये खुल क्यों गया, मतलब खुला नहीं, थोड़ा थोड़ा करके सारा दाल निकल गया। शायद मैंने प्रॉपर नहीं दबाया था, वीडियो में दिखाने के चलते हुए मैंने जल्दी जल्दी में ऐसे ही रख दिया था। और बस यही एक बार, एक जो है फर्स्ट वाला ही मेरा खुला था, उसके बाद एक भी नहीं खुला। तो मुझे पहले तो लगा कि मैं वीडियो डालूं ही नहीं, ऐसे खुल गया तो। बट ऐसा मतलब नहीं है करना चाहिए। मतलब मैंने जब इतना मेहनत से शूट किया तो मैंने सोचा मैं क्यों नहीं डालूं, तो मैंने वीडियो डाल दिया। देखिए जो बनाता है गलती तो उसी से होता है ना। तो एक ये देखिए, और सेकंड वाला बिल्कुल नहीं खुला, ये देखिए मैं आपको ऊपर करके दिखा रही हूँ। और फर्स्ट वाला जो मैंने, बस फर्स्ट वाला ही जो मैंने डाला ना, वो बिल्कुल खुल गया था, मतलब खुला नहीं था, उससे सारा दाल बाहर आ गया था। तो पानी में बहुत ज्यादा दाल फैल गया है, बट उससे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप अच्छे से दबा के डालोगे तो बिल्कुल नहीं खुलेगा। मैंने इतने सारे पिट्ठे बनाए थे, उसमें बस एक ही खुला, और बस जब वीडियो शूट करी तभी खुला। क्या कर सकती हूँ अब मैं, उसमें कुछ भी नहीं कर सकती हूँ। आप देख सकते हैं एक भी नहीं उसके बाद खुला। मैं डर गई थी तो मैंने एक दो तो गोल गोल भी बना दिया, बट उसके बाद का एक भी नहीं खुला। आप देखिए बिल्कुल भी नहीं खुला है, सब एकदम बंद है। एक जरा सा भी दाल बाहर नहीं आता है, बट पता नहीं क्यों, शायद वो अच्छे से मैंने प्रॉपर नहीं दबाया था, इसलिए उसमें पानी चला गया और वो दाल वाला पिट्ठा खुल गया था। और ये देखिए हमारा दाल का पिट्ठा बिल्कुल रेडी हो गया है। आपको एक बैच को बनाने में, मतलब बैच क्या, आप मतलब बैच वैच डालने का जरूरत नहीं, आप भरते जाओ और डालते जाओ। जैसे जैसे वो ऊपर आते जाएगा ना, जब वो सिज जाएगा, देखो गोल वाला अभी नीचे है, और ये ना जो सिज जाएगा ना, पक जाएगा प्रॉपर, वो एकदम ऊपर आ जाएगा पानी में। तो ऊपर आ जाएगा, तो ऊपर आने के बाद आपको तुरंत नहीं निकालना है। आलू वाला रहता है तो तुरंत निकालना होता है, बट ये दाल का पिट्ठा है, दाल पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो ऊपर आ जाने के बाद भी आप उसे 1 से 2 मिनट और पकने दो, उसके बाद ही आप उसे बाहर निकालना। और ये जो कटा हुआ आपको दिख रहा है ना, ये वाला, ये मैंने जो एक तो खुल गया था, उसे मैंने हाफ में ही निकाल के उसे अच्छे से और प्रेस करके, और फिर उसे बीच से काट के डाल दिया था। और मैंने जब उसे दोबारा डाला तो वो बिल्कुल नहीं खुला। बट पता नहीं क्यों, मैंने जब उसे फर्स्ट टाइम डाला तो वो खुल गया। उसमें शायद मेरा ही गलती है, मैंने अच्छे से उसे नहीं दबाया था। इसलिए मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, आप जब दाल भरना तो उसे अच्छे से दोनों हाथ पे रख के प्रॉपर, मतलब बहुत जोर से नहीं दबाना, बट हाँ हल्का हल्का उसे अच्छे से दबा देना है, चारों तरफ से एकदम इक्वल कर देना है, तो बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। इसके बाद मेरा एक भी पिट्ठा नहीं खुला। मैंने टोटल शायद 8 से 9 पिट्ठा मैंने खोल के बनाया था, और 3 से 4 मैंने बंद बनाया था, बट एक खुला, और उसके बाद एक भी नहीं खुला। ये देखिए मैं आपको एक दिखा रही हूँ, ये बिल्कुल पक चुका और काफी ज्यादा गर्म भी लग रहा है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, और पकने के बाद भी अगर आपको नहीं समझ में आए कि ये पका है कि नहीं, आता आप इसको तोड़ के देखिए। ये देखिए, अगर हाथ जैसे कच्चा दाल है तो आप गीला गीला लगता है ना, बट ये जब पक जाएगा तो बिल्कुल ड्राई लगेगा। आप तोड़ के इसके बीच में देखेंगे ना तो बिल्कुल दाल एकदम ड्राई लगेगा, एकदम लगेगा जैसे सूखा हुआ सामान है। तो आप समझ लो कि अगर वो ड्राई लग रहा है, हार्ड लग रहा है, मतलब वो बिल्कुल प्रॉपर पक चुका है। और अगर वो बिल्कुल भी कच्चा रहेगा ना, तो अंदर से गीला गीला कच्चा कच्चा सा लगेगा। तो आपको देख के बिल्कुल पता चल जाएगा। और ये देखिए कितना ज्यादा सॉफ्ट बना, कितना बढ़िया बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना था। बट एक खुल गया था, मैं चाहती तो उसे एडिट कर सकती थी या कट कर सकती थी, पर मैंने नहीं किया। मैंने एकदम, मतलब सच में जो हुआ मेरे साथ मैंने वो आपको दिखा दिया। तो ऐसे जनरली मेरा कभी भी पिट्ठा नहीं खुलता है, बट इस बार खुल गया था। जब मैं वीडियो शूट कर रही थी तभी खुल गया था, तो मैं कुछ नहीं कर सकती थी। तो इसलिए मैंने जो था वो दिखा दिया। इसलिए मैं कह रही हूँ फिर से, आप बिल्कुल अच्छे से दबा के दोगे तो वो नहीं खुलेगा। और यहाँ पे मैं आदर्श को खाने के लिए दे रही हूँ, काफ़ी रात हो गया और उसे कल स्कूल भी जाना है, तो पहले मैं उसे दे देती हूँ।
फिर मैं आपको बाकी का और दिखाऊंगी। तो ये देखिए यहाँ पे 2-3 बिल्कुल रेडी हो गया, तो मैं उससे पहले खाने के लिए दे देती हूँ। और ये देखिए बिल्कुल पक चुका है, आपको देख करके ही पता चलेगा कि वो पक चुका है। बीच का दाल ना एकदम हार्ड हो जाता है, बिल्कुल मतलब देख के और छूने से पता चलेगा, हार्ड लगेगा आपको छू करके पिट्ठा। हार्ड लगे ना तो आप समझ जाइए कि पक चुका, और दबाने के बाद सॉफ्ट लगे ना निकालने के बाद, मतलब वो नहीं पका। और ऊपर जो ऊपर आ जाता है पानी में उबल करके, तो वो पक ही चुका होता है। उबलने के बाद आपको 2 से 3 मिनट और पकाना है और उसके बाद उसको निकालना है। और यहाँ पे मैंने आदर्श को यहाँ पे सर्व कर दिया है चटनी और पिट्ठा, और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगा था, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बना था। तो मैं फिर से प्लीज़ आप लोग मेरा जो खुल गया उसको इग्नोर कीजिएगा। पता नहीं क्यों खुल गया, मुझे सच में बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा है, बट ऐसा नहीं होता है, नहीं खुलता है। तो आप लोग को बिल्कुल भी डरने का ज़रूरत नहीं है, आप लोग बिल्कुल आराम से बना सकते हो। मेरा तो दाल गीला हो गया था, फिर भी एक भी नहीं खुला था, बस वही एक खुला था। तो आप दाल को अच्छे से भरोगे, और ये देखिए मैं आपको बंद वाला जो बनाई थी मैं, गोल वाला, वो भी आपको दिखा दे रही हूँ। यहाँ पे 3-4 मैंने डाला था, और ये मैंने सारा तोड़ दिया है क्योंकि काफ़ी लेट हो रहा था, तो ठंडा जल्दी होता है, इसलिए मैंने सारा चाकू से काट काट के रखा है। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना ही ज़्यादा अच्छा बना था, और बन के कितना ज़्यादा टेस्टी हुआ था। इतना सॉफ्ट बनता ना सूजी वाला पिट, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम मुंह में डालते के साथ एकदम बिल्कुल चबाना नहीं पड़ेगा, एकदम घुला जैसा लगेगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और टेस्टी बनता। काफ़ी ज़्यादा गर्म है, आप देख रहे हैं इसमें से धुआं भी निकल रहा है। तो यहाँ पे फाइनली हम लोग सर्व कर लेते हैं, और उसके बाद का एक भी पिट्ठा नहीं खुला है, ये मेरा सबूत है। ये देखिए मैंने और भी बहुत सारे पिट्ठे बनाए थे ऐसे ही बिना बंद किए हुए, और एक भी नहीं खुला था, और ऊपर से दाल मतलब हटता भी नहीं। ये देखिए मैंने ऊपर तक लेवल करके भरा था, और ये लेवल तक ही दाल है, बिल्कुल भी हटता भी नहीं है। और यहाँ पे टोटल 10 से 12 या 13 पिट्ठा बन करके रेडी हुआ था, 13-14 तो मैंने काउंटिंग तो नहीं किया था, बट बीच में मैं खाते भी सब जा रहा था, तो मुझे प्रॉपर तो नहीं याद है, पर 15-16 पिट्ठा, शायद 13-14 या 15-16 ऐसे ही कुछ बन के रेडी हुआ था। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन जाता है, और बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। मेरे यहाँ दाल का पिट्ठा सबको बहुत पसंद है। तो ये देखिए बिल्कुल बन करके रेडी है, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लग रहा है। तो आप एक बार प्लीज़ इसे ज़रूर बना करके ट्राई करें। बिना प्याज लहसुन के बनाइएगा मैं तो बोलूँगी, बट फिर भी आपको अगर मन हो तो आप डाल सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, यम्मी लगता है खाने में। आप चाहो तो इसे रख के भी खा सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं कि आप अभी बनाए हो तो आपको अभी ही ख़त्म करना है। आप 1 टाइम 2 टाइम रख के ही खा सकते हो, इससे बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा पिट्ठा बन के बिल्कुल रेडी है, और आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा, और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो बनाने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है, और आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी, और आगे और वीडियो लाने के लिए मुझे और भी ज़्यादा मतलब मोटिवेशन मिलेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर मैं कहीं पे अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाई हूँ, या फिर कहीं पे अगर आपको कुछ समझ नहीं आया, तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ, बिल्कुल ही सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना था। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आप एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा खाने में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल टूट रहा है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। प्लीज़ चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। फिर से मिलूंगी किसी और नए वीडियो में, किसी और नए दमदार भयंकर रेसिपी के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा बनाने में मज़ा आए और खाने में भी मज़ा आए। तब तक के लिए इस वीडियो में यहीं तक। बाय बाय, सी यू, टेक केयर। और हाँ, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।